तो गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। सो वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑन अनुपाना। डू यू नो द मीनिंग ऑफ अनुपाना, एनी वन ऑफ यू? एनी वन ऑफ यू बोलो। मेडिसिन सोबत जे आपण ऍडमिनिस्टर करतो टू इंक्रीज इट्स पोटेंसी. यस, तर आपल्या आयुर्वेदामध्ये एक तुम्हाला इन बोथ बोथ वे ऍक्च्युली इन आयुर्वेदा अँड मॉडर्न ऑनली मॉडर्न ऑल्सो दे हॅव गिवन अबाउट अनुपान, बट इन अ मॉडर्न सायन्स दे हॅव गिवन लाईक अ ॲपिटायझर ऑर अ व्हिकल, ओके, लाईक दॅट दे हॅव मेन्शन इन अनुपान। बेसिकली इट इज टू टर्मिनॉलॉजी विल बी देअर, अनु अँड पान। सो अनु इज, वॉट डू मीन बाय अनु अँड पान? Anyone? पान इज नथिंग बट आपण जे पितो, ओके, दॅट इज कॉल्ड एज अ पान, अँड अनु इज पश्चात। सो दॅट्स वाय दे हॅव गिवन द डेफिनेशन लाईक अनुसह पश्चात पियते इति अनुपान। सो टुडेज टॉपिक इज अनुपान। सो अनुपान इज बेसिकली टू टर्मिनॉलॉजी, अनु अँड पान। अनु इज नथिंग बट अ पश्चात and pana is tibet or a pina, okay. So the definition said that anusaha pashchat piyate iti anupana. The anupana is a substance which is taken along with or after the intake of aushadha or ahara. So anupana ki meaning aisi nahi hai ki sirf apan jo medicine le rahe hain that is called as a anupana. Anupana is that means after the ahara, if you are taking a water, ushna jala or sheet jala, that is also a anupana, okay. And after medicine, if you are taking some ghrut or if you taking a mad or you are taking some specific nidana, specific anupana according to the disease wise, okay. So we'll be discuss in a further. So it is basically anupana is to be taken after aushadhi or after ahara, that is called as a anupana. Means after taking any substitute after the ahara and after the aushadhi is called as a anupana. As an example, I will say to you that if you are taking very snigdha ahara, bahut baar aisa jata na ki apun bahut heavy diet kar lete hain. So if you are taking a heavy diet and if you are taking after that you are taking a sheet jala, so what will happen? Kya hoga agar aap heavy diet lenge ekdam snigdha yukt and after that you are taking sheet jala or after taking a ushna jala, dono time pe aapko kya feel hoga? Anyone? Roll number 1. Two. हेलो, हाँ, इफ यू आर टेकिंग स्निग्ध आहार सर ते डाइजेस्ट तो हाँ हाँ तो एक्चुअली इफ यू आर टेकिंग अ उष्ण आहार इट विल डाइजेस्ट इट वेरी प्रॉपरली बिकॉज स्निग्ध यू आर टेकिंग अ स्निग्ध आहार सो यू हैव टू टेक अपोजिट टू दैट अनुपाना. हेलो हेलो या टेल मी सर. हेलो आपण हेलो टेल मी हेलो हाँ हेलो आवाज देते बोल बेटा. सर सर स्निग्ध आहार घेतल्यावर जर आपण शीतजल घेतलं तर ते डायजेस्ट नाही होत लवकर आणि त्यासाठी जर आपण उष्ण जल घेतलं. If you are taking a sheet jala after taking snigdha ahara, it will does the agni mandya, okay, and maybe they produce the agni mandya and after that the arm formation will be there, okay. So you have to take that type of anupana which will means opposite hona chahiye. Jaise snigdha ahara aapne liya to uska ulta opposite ahara aapko lena chahiye. Jaise
आपने अगर स्निग्ध आहार लिया है तो यू हैव टू टेक अ उष्ण जला, ओके लाइक दैट. तो डेफिनेशन सेट अनुसह पश्चात पीते इति अनुपान. वन मोर रसन रसतरंगिनी यस सेट तदत रोगग्न भेषज्यम भेषज्यस्य अनुपीयते यच्च सहकार्यादि स्याद् अनुपानम तद उच्यते. सो इट इज नथिंग बट वन विच प्रोड्यूस द एक्शन ऑफ मेडिसिन मीन्स द इट विल ऑगमेंट द एक्शन ऑफ मेडिसिन दैट इज कॉल्ड एज अ अनुपान. वन मोर ही हैज सेड दैट अष्टांग हृदय ही हैज सेड दैट यत नियत कालम विविध श्वात पीयते तत अनुपानम दैट विच इज टेकन एज अ स्पेसिफिक टाइम एंड अ स्पेसिफिक मेथड विल बी देयर इन अनुपान. सो दैट इज कॉल्ड एज अ अनुपान. एंड द डिक्शनरी मीनिंग ऑफ अनुपान इज वन विच इज टेकन अलॉन्ग विथ और आफ्टर मेडिसिन मीन्स एज आई सेड दैट आफ्टर आहार ऑल्सो एंड after aushadhi also that is called as a anupana. The pana which is consumed after aushadha or bhakshana is anupana. This is one more ashtang hrudaya he said. Okay, so the history in Vishnu Purana it is mentioned that while consume ahara the jala has to be taken in between or after the food. In Garuda Purana shali tandula churna with shira has mentioned. In Samhita Kalas all the samhitas has explained regarding the anupana and its importance. In ashtang hrudaya it is mentioned in matra siti adhyay. In ashtang sangraha it is mentioned in sutra sthana viruddha anya vidnani adhyay. In shushruta samhita it is mentioned in a varga dravya varga varga where anupana varga is explained in sutra sthana. In charaka sutra sthana the detailed description of the different anupana including asava asvas are mentioned. So sutra sthana madhe asava je dile ahe kahi disease var specific asava they have mentioned. Okay, so synonym are anupana vahana sahayogi madhyama anupeya anupapaniya then aushadangapeya. This is the synonym of anupana. So what do you mean by best anupana? Best anupana kya ho sakta hai? Anyone? Water. Ushna jal. Ah, water ta aahe beta. Water ta aahe beta. Ghrut. Sarvat best konta sangitle? Leela hai tyacha madhe. Mahendra jal. Yes. That is a Mahendra Jal. What do you mean by Mahendra Jal? First time jo paus padto prithvivar padaycha agur. Yes. Yes. So Endra Jala. That is a jo raining hoti hai first time. That is called as the Endra Jala and it is very best anupana Acharya said. Okay. Similar way the example which has given that agar aap snigdha ahara if you are taking. Okay, so you have to take Ushna Ahara, Viprit Guna, you have to take, but it not be a Dhatu Viprit. आपको पता चला? जो आपने द्रव लिए हैं, वो द्रव के अपोजिट होना चाहिए, but ये आपको ध्यान में रखना है कि वो धातु विपरीत नहीं होना चाहिए. So that is, अगर ऐसे टाइप का अगर आप अनुपान ले रहे हो, that is also called as a best anupana. So best anupana two way, Endra Jala and one more is, if you are taking a Snigdha Ahara. And after that you are taking a Ushna Jala, so that is a best anupana, like that means opposite to the guna of drava you have to take. Okay, so that is called as a best anupana, Endra Jala and opposite to the guna of the drava which is been taken. So classification as per given that as a administration how you are giving form, then Raja Digantu is also given the two types of anupana and how you can use. So according to the use also the classification they have given. So the time of administration, so adipana, madhyapana and antahapana. Then one more classification is paschatapana and sahapana. So no need to explain about the meaning of it. Okay, adipana means previous, madhya means in middle,
अंत मीन्स लास्ट, पश्चात इज ऑल्सो लास्ट, एंड सहपाना इज अलॉन्ग विथ दैट, अलॉन्ग विथ इफ यू आर टेकिंग अ फूड. ओके, दैट इज कॉल्ड एज अ टाइम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द अनुपाना. सो नेक्स्ट इज अ फॉर्म. सो फॉर्म दैट इज अ द्रव एंड शुष्क. देर विल बी टू टाइप्स, द्रव एंड शुष्क टाइप. देन राजनिगंटू दे हैव मेंशन क्रमण एंड पाचन. सो क्रमण इज नथिंग बट अ विच इज एडमिनिस्टर्ड इन अ डिले और आफ्टर सर्टेन गैप इफ यू आर गिविंग. सो दैट इज कॉल्ड एज अ क्रमण. एंड पाचन दैट मीन्स इट इज एडमिनिस्टर्ड आफ्टर द पचन और बेसिकली इन टू द नाइट यू हैव टू गिव द अनुपाना. सो राजनिगंटू हैज गिवन द टू टाइप्स. सो नेक्स्ट इज अ यूजेस. यूजेस अकॉर्डिंग टू द यूजेस दैट क्लासिफिकेशन एज आहार उपयोगी एंड औषध उपयोगी. सो हाउ यू कैन सी द आहार उपयोगी एंड औषध उपयोगी. सो एज आई सेड सिमिलर वे दैट इफ यू आर टेकिंग अ स्नेह गुण स्नेह द्रव्य सो यू हैव टू टेक अ उष्ण जल. सिमिलर वे इफ यू आर टेकिंग द मांस रस और मांस इफ यू आर कंज्यूमिंग द मांस सो यू हैव टू टेक द मद्यपान और सुरापान. इट इज एक्चुअली आचार्य ने बोला है मद्यपान एंड सुरापान. एंड इफ यू आर टेकिंग एज अ औषध प्रयोगी सो औषध प्रयोगी ऑल्सो सेम कि दैट इफ यू आर टेकिंग सम स्निग्ध गुणात्मक द्रव्य सो यू हैव टू टेक उष्ण जल. इफ यू आर टेकिंग सम एग्जाम्पल ऑफ औषध उपयोगी बेसिकली इन भल्लातक एंड तूरक तेल इफ यू आर टेकिंग सो डोंट टेक द उष्ण जल बिकॉज इट इज गिव अ हार्म इफेक्ट टू द बॉडी भल्लातक बिकॉज यू नो वेरी वेल भल्लातक एंड तूरक बोथ आर द पॉइजनस. ओके, सो दिस इज आहार प्रयोगी एंड औषध प्रयोगी यूजेस. सो मोड ऑफ एक्शन. सो मोड ऑफ एक्शन अनुपान द्रव्य विल डज द एक्शन ऑफ बेसिकली ऑन द ओरिजिनल ऑफ द द्रव्य विथ इट्स एडमिनिस्ट्रेशन एंड देयर बाय द अचीव द डिजायर इफेक्ट क्विकली बाय कैरिंग द औषध द्रव्य टू द टारगेट साइट. तो जनरली अनुपान क्या करता है कि इट विल हेल्प टू इनहेंस द एक्शन ऑफ ओरिजिनल द्रव्य जो अपन दिए हैं द्रव्य उसको इनहेंस करता है और उसको टारगेट जो साइट है वहां तक उसको पहुंचाता है. ठीक है, इजिली कैरी फॉरवर्ड करता है एंड देयर बाय इंक्रीज द बायो अवेलेबिलिटी एंड फैसिलिटेट इजी एब्जॉर्प्शन. ओके, 100% दैट इट डज द बायो अवेलेबिलिटी विल बी इंक्रीज एंड देयर विल बी एब्जॉर्प्शन विल बी फास्ट फास्ट टर्न. ओके, सो दिस इज अ मोड ऑफ एक्शन ऑफ द अनुपाना. सो मोस्ट ऑफ द ब्रह्मत्रिस द मात्रा हैज नॉट बीन मेंशन जो मात्रा बोली गई है बट सम ऑफ द अदर आचार्यस हैज गिवन द अनुपान डोज बेस्ड ऑन द दोषा. तो वात पित्त कफ शारंगधर दीपिका एंड गोदर्थ दीपिका दे हैव मेंशन एज इन शारंगधर संहिता 3-2-1 दीपिका इज ऑल्सो दे हैव मेंशन दैट 3-2-1 एंड लास्ट इज 2-3-1. सो इट इज अकॉर्डिंग टू द 8 पला. प्रमाण विल बी अ 8 पला. सो अकॉर्डिंग टू द चरका द बेनिफिट ऑफ अनुपाना इट गिव्स नरिशमेंट प्लेजर टू द माइंड हेल्प इजी मूवमेंट ऑफ द फूड फ्रॉम स्टमक टू इंटेस्टाइन देर विल बी अ फास्ट स्प्रेड ऑफ द फूड एंड ड्रग विल बी देयर हेल्प्स इन डिसइंट्रीगेशन ऑफ द फूड ड्रग and there will be a metabolism will be there and distribution and assimilation of the food. So this much anupana will does the helpful for the our sharira. So according to the shushruta he has said that it gives the nourishment, it gives taste to the food, pleasure to mind, helps in easy disintegration of the food, increase appetite, pacifies thirst and gives strength and color to the body. सो अनुपान द्रव्य क्लासिफिकेशन. सो वन मोर क्लासिफिकेशन एज पर द द्रव्य. ओके, सो दे हैव गिवन अकॉर्डिंग टू द दोषा अकॉर्डिंग टू द रोगा अकॉर्डिंग टू द द्रव्य एंड अकॉर्डिंग टू द रसा. सो हाउ यू कैन डू द निर्धारण हाउ यू कैन जस्टिफाई और हाउ कैन से दैट अनुपाना हैज टू बी गिवन. सो एज एग्जाम्पल औषधि एंड आहार आई सेड दैट if you taken snehana so you have to take the ushna, if you take the mamsa you have to take the madya or sura.
एज एग्जाम्पल आई हैव गिवन दैट भल्लातक एंड तुवरक तेला इफ यू आर टेकिंग सो डोंट टेक द उष्ण जल विद द हेल्प विद द आफ्टर टेकिंग द भल्लातक एंड तुवरक तेला. सिमिलर वे इफ यू आर डू द निर्धारण ऑफ अनुपान सो इन द रोगी सो इन रोगी इफ देर इज अ कृश पर्सन सो यू हैव टू टेक द मांस रस एंड सूरपान. इफ यू आर टेकिंग द इफ यू आर सीइंग द स्थूल पर्सन सो इन दैट यू कैन यूज द मधुक एज अ अनुपान. इफ यू आर सीइंग द क्षय पर्सन सो इन दैट पर्सन यू हैव टू गिव अनुपान एज अ दुग्ध पान. ओके सो सिमिलर वे इफ यू आर डू द निर्धारण फॉर सम रोग सो वात इफ यू आर देयर वात वात दोष सो यू हैव टू गिव अ उष्ण एंड स्निग्ध. इफ पित्त दोष इज देयर सो मधुर एंड शीतल यू हैव टू गिव. इफ कफ सो उष्ण एंड रुक्ष यू हैव टू गिव. ओके सिमिलर वे धातुक्षय यू हैव टू गिव अ मांस रस. Of course, there is a dhatukshaya. If it is there, so you have to give a mamsarasa. If vish, vish mein aapko kya karna hai? Shirish ka use karna hai. Shvitra mein aapko bakuchi ka use kar sakte hain. Raktapitta mein aapko vasa swaras ka use kar sakte hain. Grahani mein takra ka use bahut achha bola hai, aapko pata hoga. Unmad mein puran ghrut ke baare mein bataya gaya hai. Atisara mein kutaja ke baare mein bataya gaya hai. नेत्र रोग में त्रिफला के बारे में बताया गया है एंड छर्दी में लाजा के बारे में बताया गया है. ये सब जो है ये स्पेसिफिक निदान स्पेसिफिक अनुपान है जो आफ्टर द इट इज बेसिकली ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ रोग. रोग के बाद जनरली ये अगर ये रोग अगर आपको मिल रहे हैं छर्दी ग्रहणी अतिसार रक्तपित्त विष उन्माद नेत्र रोग आफ्टर दैट यू हैव टू गिव दिस टाइप ऑफ अनुपान. ओके so classification as per dosha as I said vataja snigdha and ushna dravya pittaja madura and shita dravya kafaja ruksha and ushna dravya we have to give so aapko to pata hai ki dosha wise you have to identify vataja pittaja kafaja and according to that you have to give a drava. Okay drava anupana. Similar way rasa so rasa are how many types? Six types. They are madhura, amla, lavana, katu, tikta, and kashaya. So as per that, you have to follow the anupana. So madhura, katu, amla, lavana. Lavana, if it is there, so amla you have to take. So tikta, katu, amla, kashaya. Kashaya, if it is there, so madhura you have to apply. And if it is a sarvarasa, so shira you have to take as a anupana. So similar way. Rog, as I explained, some of the diseases where you can give a perfect anupana. Similar way, in jvara, you have to take a kirat, tikta, musta, and parpata. Grahani, as I said, that takra you can give. In arsha, bhallataka and chitraka, very benefited. Okay. And in pandu, that shuddha mandura bhasma, shodhita mandura bhasma will be given. In Kshayaja, Shuddha Shilajatu, very benefited. Shula, fried hingu and Karanja Bija Majja, you can give in a Shula. Pliha Roga, Pippali Churna will be benefited. And Nidraksha will be a Mahisha Dugda with a Sarkara, will be very benefited. So they have given by some Yogaratnagara. And in most of the diseases, you will be finding the Anupana. Aapne dekha hi hoga ki koi bhi agar aap medicine le rahe ho. So after that, Acharyas has given a Anupana to that. So similar way, drava. Drava will be a single drug or a formulation. So you have to be, you are giving a single drug. After single drug also they have mentioned anupana. And if you are giving some formulation drug, that also after that you have to give some anupana to the patient. Okay. Similar way, Acharya Shushruta has explained the individual drug. In that, which type of anupana you can give. So in ghrata, after that you have to give ushnudaka taila yusha and kanji masha if you are giving so dhanyamla pushmanda if you are giving so trifla asava sandava arnalala and amla phala padmo phala and kandasava you can give as a single drug. Okay so also in anupana darpana has mentioned a single drug for various vyadhis like gomutra
कुष्ठ, कुष्ठ मध्ये गोमूत्र खूप बेनिफिटेड आहे. आपण एक्सटर्नल आणि त्याला गौ म्हणजे जे गोमूत्राचा पान करायला देऊ शकतो, इट इज व्हेरी बेनिफिटेड. अँड इन सर्व रोग उष्णोदक वी कॅन यूज. ओके, सो सिमिलर वे इन भावमिश्र इन स्पेसिफिक ऋतु हरितकी को हर ऋतु में हर अनुपान के साथ अलग अलग बताया है. सिमिलर वे इन स्पेसिफिक शरद ऋतु में अगर आप ऋतु हरितकी को लेना चाहते हैं तो यू हैव टू यूज शर्करा. इन हेमंत ऋतु इट विल बी टेकन विद द हेल्प ऑफ शुंठी. शिशिरा विद द हेल्प ऑफ पिपली. वसंत सो विद द हेल्प ऑफ मधु. ग्रीष्म गुड़ा. एंड वर्षा ऋतु इफ यू हैव टू टेक सो टेक विद द सैंधवा. तो आपने देखा कि एक ही ड्रग है ऋतु हरिति की, बट अकॉर्डिंग टू द ऋतु वाइज द अनुपाना विल बी डिफर. ओके, सो द फॉर्मुलेशन. सो एज पर द फॉर्मुलेशन कल्क चूर्ण कषाय स्नेहन रसद्रव्यास वी विल बी सीइंग वन बाय वन. सो फर्स्ट वन इज कल्क अनुपान. सो कल्क अनुपान वेयर मधु घृत एंड तैल विल बी टेकन एज अ द्विगुण मात्र एंड अदर द्रव्यास आज टेकन एज अ चतुर्गुण मात्र. ओके, सो एग्जाम्पल इफ यू आर टेकिंग अ रसोन कल्क सो तिल तैल. ओके, वी हैव टू यूज. इफ यू आर टेकिंग अ निम्ब कल्क सो जल यू हैव टू यूज. ओके, सिमिलर वे इफ यू आर टेकिंग अ चूर्ण अनुपान सो घृत मधु एंड आदि द्रव्यास. फॉर लेहना इफ यू आर टेकिंग सो द्विगुण यू हैव टू टेक. For Pana, if you are taking, so Chaturguna you have to take. So similar example they have mentioned as a Sitopaladi Churna. Sitopaladi Churna we are taking with the help of Madhu. And if you are taking a Lavan Bhaskara Churna, so you have to take with the Takara. So this is a Churna Anupana. So I will give you two examples. Aapko Trifla Churna pata hai? Mostly sabhi ko pata hoga. Yes. Right? त्रिफला चूर्ण का मुझे यूज बताओ कि जो स्तंभक का भी काम करेगा और पर्गेशन का भी काम करेगा सिर्फ अनुपान चेंज करने के बाद. उष्ण जल के साथ पर्गेशन कॉज करेगा. ओके, एंड शीत जल के सोबर स्तंभक का काम करेगा. सिमिलर वे मेनी ड्रग्स आर देयर की ज्याच्यामध्ये तुम्ही फक्त अनुपान चेंज करा. सो अनुपान इफ यू आर टेकिंग अनुपान आर इज अ डिफरंट वन सो इट विल बी कम्स इन अ सम डिफरंट. म्हणजे आप एक अनुपान लिया और एक ही ड्रग लेकिन अनुपान अलग अलग और वो हर अलग अलग डिसीज में काम कर रहे हैं. सिमिलर वे वन वेरी ब्यूटिफुल नारायण चूर्ण इज देयर. कभी नाम सुने आपने नारायण चूर्ण का? सुने कभी? नहीं सुने होंगे. सो नारायण चूर्ण में स्पेसिफिक इट इज देयर दैट अगर उदर रोग में अगर आपको देना है तो विद द हेल्प ऑफ तक्र यू हैव टू गिव. इफ गुल्म सो बदर कषाय यू हैव टू यूज. विबंध में अगर आपको देना है तो सुर मध्य के साथ दीजिए. वात रोग में अगर है तो आपको प्रसन्ना के साथ दीजिए. विट संग में अगर देना है तो दधि मंडे के साथ दीजिए. अर्श में अगर आपको देना है तो दधि अंबू के साथ दीजिए. एंड अजीर्ण में है तो उष्ण अंबू के साथ दीजिए. तो नारायण चूर्ण के जो इंग्रेडिएंट है इसमें जनरली यवानी आता है, हापुष आता है, धान्य का आता है, देन पिपली मूल है. ठीक है, इसमें स्पेसिफिक स्वर्णक्षीरी, यवक्षार एंड चित्र का त्रिकटु ये सब बाकी के आते हैं. वचा भी आता है इसमें. ठीक है, तो दिस इज अ नवान्य नारायण चूर्ण. तो आपने देखा है कि एक ही ड्रग है नारायण चूर्ण, सिर्फ आपने क्या चेंज किया, यू हैव टू चेंज अनुपान एंड यू कैन सी अ रिजल्ट कि आप उदर में, गुल में, विबंध में, वात रोग में, विटसंग में, अर्श में और अजीर्ण में अलग अलग इसमें सिर्फ एक ही ड्रग दे सकते हैं. ठीक है, सिमिलर वे कषाय अनुपान. सो कषाय अनुपान शीर घृत क्षीर घृत गुड़ तैल एंड मूत्र वन कर्ष प्रमाण यू हैव टू गिव. सिमिलर वे महा रासनादि क्वाथ एरंड तैल यूज एंड दशमूल कटुरे तैल सो यू हैव टू गिव हनी विद द हेल्प ऑफ
मीन्स यू हैव टू टेक अ कषाय अनुपान लाइक हनी यू कैन गिव. तो सिमिलर वे गुग्गुलु अनुपान, गुग्गुलु इज एडमिनिस्टर्ड विद द अनुपान बेस्ड ऑन द वेरियस डिसीज. द जनरल अनुपान फॉर गुग्गुलु कल्पाज आर, सो जनरल जनरली यू हैव टू थिंक दैट इफ यू आर गिविंग सम गुग्गुलु प्रयोग, सो विद द हेल्प ऑफ दैट यू गिव अ अनुपान लाइक त्रिफल कषाय, दशमूल कषाय एंड वास कषाय. तो एज एग्जाम्पल इफ यू आर टेकिंग अ कैशोर गुग्गुलु, ठीक है, सो इफ यू आर टेकिंग अ कैशोर गुग्गुलु, कैशोर गुग्गुलु इज अ वन, बट इफ यू आर टेकिंग विद द हेल्प ऑफ वास कषायम सो इट विल बी गिवन टू अ नेत्र रोग. इफ यू आर टेकिंग विद द वरुणादि कषाय इट विल बी हेल्पफुल इन अ गुल्म. इफ यू आर टेकिंग इन अ खदिरा कषाय तो इट विल बी हेल्पफुल इन अ व्रण एंड कुष्ठ. इफ यू आर टेकिंग विद द मंजिष्ठादि कषाय सो इट विल बी हेल्पफुल इन अ वातरक्त. ओके, सो कैशोर गुग्गुल एक ही है लेकिन सिर्फ अपन ने अनुपान चेंज किया है, द डिसीज विल बी डिफर. ओके, सो रस द्रव्यास नेक्स्ट. तो कुछ रस द्रव्यास भी है जिसमें 100% की उसकी पोटेंसी बढ़ाने के लिए, जो पोटेंसी है उसकी डिक्रीज करने के लिए, क्योंकि आपको पता होगा कि मोस्टली जो रस द्रव्यास है दे आर वेरी टॉक्सिक इफेक्ट ज्यादा होता है, और उसका अगर टॉक्सिक इफेक्ट कम करना है आपको तो यू हैव टू यूज अ अनुपान. सिमिलर वे अनुपानस आर हैविंग मोर फंक्शन इन रस द्रव्यास. ओके, इट मे बी कंसिडर दैट इट रिमूव द टॉक्सिसिटी ऑफ द रस द्रव्य इफ प्रेजेंट, अगर प्रेजेंट है और उसके साथ अगर आप अनुपान दे रहे हैं तो उसकी टॉक्सिसिटी को डिक्रीज करता है, ठीक है, एंड 100% इट विल बी डिक्रीज द पोटेंसी एंड मेक सुटेबल फॉर द बॉडी. क्योंकि अगर हाईली अगर आप शुद्ध पारदा, शुद्ध गंधका ये सब अगर लेते हैं, अगर वो प्रॉपरली शुद्ध नहीं हुआ है सो बट यू आर टेकिंग जो आपने लिए हैं क्या अनुपान, तो इट विल डज द जो उसकी पोटेंसी है ड्रग की उसको कम कर देगा, ठीक है. सो आई विल गिव वन एग्जाम्पल लाइक लोकनाथ रस, कभी किसी ने सुना है लोकनाथ रस के बारे में? नो. ओके, रसशास्त्र हो गया ना आपका कंप्लीट. सो इट इज अ लोकनाथ रस, वेरी क्लासिकल प्रिपरेशन एंड इसको बहुत प्रसिद्ध माना जाता है, पता है लोकनाथ रस बैद्यनाथ कंपनी जनरली बनाती है लोकनाथ रस. तो लोकनाथ रस भी सेम है कि आपने सिर्फ क्या चेंज किया, आपने चेंज किया अनुपान एंड आप देख सकते हो डिसीज में कितने सारे डिसीज में दे सकते हैं. तो इसके इंग्रेडिएंट में क्या है कि इंग्रेडिएंट में आता है जनरली शुद्ध पारदा, शुद्ध गंधे का है, अभ्रक भस्म इसमें है, ठीक है, लोह भस्म है, ताम्र भस्म है एंड नागवल्ली जो होता है उसका ये होता है अपना जूस होता है इसमें, ठीक है. तो विद द हेल्प ऑफ दैट वी हैव टू प्रिपेयर अ लोकनाथ रसा. तो अगर आपको अरुचि में यूज करना है तो धान्य घृत आपको जनरली उसके साथ यूज करना है. ज्वर में अगर आपको यूज करना है तो धान्य का एंड गुड़ुचिक्वात. ये क्या है आप समझ के चलिए कि जो लोकनाथ रस में आपने देखा कि शुद्ध पारदा है, शुद्ध गंधका है, अभ्रक भस्म है, लौह भस्म है, ताम्र भस्म है और भी भस्म है, तो ये 7-8 भस्म एक साथ मिलाना और उसका प्रिपरेशन करना, तो बाई चांस अगर कहीं गलती हो गई और कोई शुद्ध नहीं हो पाया बराबर से सो इट डज द सम साइड इफेक्ट टू द बॉडी. सो ड्यू टू दैट अगर आप अरुचि में अगर लोकनाथ रस यूज करेंगे तो धान्य घृत आपको लेना जरूरी है, क्योंकि वो उसका पोटेंसी को कम डिक्रीज करेगा और उसको सुटेबल बनाएगा आपके बॉडी के अनुसार, ठीक है. सिमिलर वे इफ यू आर टेकिंग इन अ ज्वर, इफ यू आर टेकिंग इन अ ज्वर सो धान्य का एन गुड़ुची क्वाथ विल बी बेनिफिटेड, अतिसार एन गृहणी भंग भंग चूर्ण विल बी बेनिफिटेड, भांग चूर्ण विल बी बेनिफिटेड और हनी, क्लियोदरा अर्श एंड छर्दी, दाढ़ी में पुष्प रस विल बी बेनिफिटेड. इफ यू आर टेकिंग इन अ कास श्वास एंड स्वर भंग, मधु शर्करा एंड वासक्वाथ विल बी बेनिफिटेड इन लोकनाथ रस. सो सम ऑफ द रस औषधीज इन नवज्वर, तुलसी आद्रक सौरस विल बी बेनिफिटेड, जीर्ण ज्वर धान्य का गुड़ुची एंड क्वाथ, गुड़ुची क्वाथ विल बी बेनिफिटेड, प्रमेह जंबू रस एंड हरिद्रा क्वाथ, श्वास कुष्पांड रस एंड वास रस,
अर्श बल हरित की क्वाथ विल बी बेनिफिटेड इन कामला दूर्वा इट इज और दर्वी क्वाथ विल बी बेनिफिटेड इन पांडु लोह भस्म सिमिलर वे गर्भाशय रोग काकुली चूर्ण और नारिकेल तैल जीर्ण आम वाता इफ इट इज देयर सो मुस्त गुड़ुच पिपली वचा एंड हरितकी एंड इफ इट इज अ भगंधर सो यू हैव टू टेक अनुपाना लाइक त्रिफला एंड विडंग क्वाथ सो अनुपान द्रव्य फॉर धातुस जैसे स्वर्ण है रजत है ताम्र है नाग है वंग है अगर स्पेसिफिक है तो स्वर्ण में आपको जनरली हरित की एंड सीता यू कैन गिव रजत में शर्करा एंड मधु ताम्र में व्रणगृही एंड सीता यू कैन गिव नाग में हेम हरित की एंड सीता अनुपान यू टू टेक इन वंग मेषशृंगी एंड सीता इफ यू आर सीन त्रिधातु कॉम्बिनेशन सो यू हैव टू गिव अ त्रिफला इन दैट स्नेह अनुपान सो एज आई सेड इफ इट इज घृत सो यू कैन टेक उष्णोदक तैल यू हैव टू टेक यूष एंड वासायन मज्जा इफ इट इज देयर सो यू हैव टू टेक अ मंड सो सम ऑफ द कॉन्ट्री इंडिकेशन ऑफ द अनुपान सो इन श्वास कास ऊर्ध्व जत्रुगत रोग उरक्षत प्रसेक एंड स्वरभेद तो हमने प्रीवियस देखा कि श्वास कास एंड जो स्वर भेद है इफ इट इज अ मोर क्रॉनिक इन स्टेज तो यू हैव टू कॉन्ट्री इंडिकेट दैट पर्सन ओके अगर इनिशियल स्टेज में है और मिड स्टेज में यू कैन अप्लाई एज एज साइड की प्रीवियस जो अपन ने साइड बोला है उसके हिसाब से आप अनुपान उसको दे सकते हैं ठीक है सो कुछ अनुपान निशब्द काल है जब अपन को नहीं करना है जनरली अगर आप जर्नी कर रहे हैं टू मच टॉक है टू मच स्टडी है टू मच सिंगिंग है टू मच स्लीप है और इफ यू आर डूइंग अ मच एक्सरसाइज एट दैट टाइम यू कांट टेक द अनुपाना सो मॉडर्न कोरिलेशन है जैसे मैंने बोला कि उसमें जनरली एडजोइंट व्हीकल डाइजेस्टिव एपिटाइजर एंड सिनर्जिस्टिक ये सब उसके मॉडर्न कोरिलेशन बोले गए हैं अनुपान के तो वन बाय वन एडजोइंट एडजोइंट की मीनिंग क्या होती है कि इट इज अ एडिंग वन अ सब्सटेंस दैट इज एड अनदर सच एज एन ऑक्सिलरी रेमेडी सो हाउ अनुपान एक्ट एज अ एडजोइंट सो एग्जांपल इफ यू आर टेकिंग एज अ हनी इट कंटेन इजिली डाइजेस्टेबल फ्रुक्टोज इट एड इजिली एब्जॉर्प्शन बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट इट ऑगमेंट द एक्शन ऑफ मेडिसिन बाय योगवाहिता ठीक है तो एडजोइन की मीनिंग ऐसी है कि एक अपन ने जैसे कि एग्जांपल बताता मैं आपको जैसे अपने मंडूर लिया ठीक है तो मंडूर के साथ अगर आप लौह लोगे तो दैट इज अ एडजोइन पता चला आपको सिमिलर वे अगर आप एखादा डिसीज ले रहे जैसे त्रिफला ले रहे स्तंभक में काम करना है आपको तो आप अगर त्रिफला के साथ एडजोइन लेंगे आप कोल्ड वाटर सो दैट इज अ एडजोइंट थेरेपी ठीक है एडजोइंट की मीनिंग है एडिंग अनदर सिमिलर वे व्हीकल व्हीकल इज नथिंग बट अ विच कैरीज ठीक है सो द प्रॉपर्टीज ऑफ व्हीकल दे फॉर्म अ रिजर्वायर ऑफ द इंग्रेडिएंट दे अलाउ लोकल रिलीज ऑफ द सुटेबल अमाउंट ऑफ द एक्टिव ड्रग एंड यूजफुल फॉर द फिजिकल एक्शन लाइक दे विल बी प्रोवाइडिंग अ सूथिंग इफेक्ट लुब्रिकेटिंग एंड कूलिंग इफेक्ट द व्हीकल्स ओके So digestant and the appetizer, digestants are which gives the enhance the process of the digestion. Okay, so the anupana in modern science they have given some digestants which process the or enhance the process of the digestion. Similar way appetizers, the drug used for the treatment of loss of appetite. So in our Ayurveda. Anupana mentioned along with ahara are having both appetizing and digesting action. Both action will be given. Okay, if you are taking a ahara. So next is a synergism. So synergism means simplification of the pharmacological response by related use of two or more drugs. If you are adding two or more drugs along with that, so that is called as a synergistic. Okay. So synergism is derived from two words
इट इज अ ग्रीक वर्ड, वन इज अ अर्गो एंड वन इज अ सिन. सो अर्गो इज अ वर्क एंड सिन इज अ विथ, दैट इज कॉल्ड एज अ इंडिकेट्स अ फार्माकोलॉजिकल कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेशन. ओके, एज अ एग्जाम्पल इफ यू आर टेकिंग अ रसनादी क्वाथ इज अ टोल्ड इन अ योगराज गुगलू गुटिका इफ यू आर टेकिंग इन अ वातरोगा. So here the kashaya augment the action of yograj guglu, so thus it is act as a synergist. Okay, rasnadi kwath anupan bataya gaya hai yograj guglu gutika mein, aur yograj guglu gutika is mentioned in a vatarogas, so it act as a synergist. Theek hai, abhi kuch studies hua hai ki cold water in a curd digestion. Aapko pata hai kuch log curd peete hain तो उसके बाद उनको हार्ट बर्न होता है, कभी सुने ऐसा? कभी सुने है क्या? सुने हैं? नहीं नहीं सुने? कभी कभी किसी को देखना, जब आप पेशेंट से बात करेंगे ना तो वो बोलते हैं कि कर्ड पीने के बाद मुझे हार्ट बर्न होता है एक्चुअली. ठीक है, सो कोल्ड वाटर इन अ कर्ड डाइजेशन, ये एक रिसर्च हुआ है. दो रिसर्च बताऊंगा मैं आपको, ऐसे तो अनुपान में बहुत रिसर्च हुए हैं, लेकिन कोल्ड वाटर इन अ कर्ड डाइजेशन, कर्ड इज अ इजली डाइजेस्टेबल देन अ मिल्क, इट कंटेन हाई फ्रैक्शन ऑफ लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन ड्यूरिंग द डाइजेशन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द हार्ट बर्न, कर्ड इज अ कल्प्रिटेड फॉर हार्ट बर्न इन मोस्ट ऑफ द पीपल. तो रिसर्च हुआ था कि कोल्ड वाटर विथ कर्ड अगर अपन लेते हैं तो विथ कर्ड और विदाउट कर्ड, विथ मुझे कर्ड अगर अपन ले रहे हैं और विथ कोल्ड वाटर अगर ले रहे हैं तो क्या रिसर्च ने देखा. ठीक है, सो वाइल टेकिंग विथ कोल्ड वाटर इट रिड्यूस द रिस्क ऑफ हार्ट बर्न. तो अगर आपने कर्ड को कोल्ड वाटर के साथ लिया है तो कुछ पेशेंट में, ऐसा नहीं है कि हर पेशेंट में आपको हार्ट बर्न की कंडीशन मिलेगी. बहुत बार ऐसे पेशेंट बोलते हैं कि अगर वो कर्ड ले रहे हैं तो कर्ड लेने के बाद उनको हार्ट बर्न होता है. ठीक है, सो स्टडीज हैज डन दैट कोल्ड वाटर के अगर साथ ले रहे हैं तो इट रिड्यूस द रिस्क ऑफ हार्ट बर्न. सिमिलर वे एल्कोहल एंड कोल्ड वाटर और अ हॉट वाटर लेते हैं ना कुछ लोग, एल्कोहल लेते हैं कोल्ड वाटर में, तो फिर अगर आप हॉट वाटर के साथ लेंगे और कोल्ड वाटर के साथ लेंगे तो इफेक्ट क्या होता है? तो इफेक्ट एज एल्कोहल एब्जॉर्ब स्लोली इन द प्रेजेंस ऑफ कोल्ड वाटर इन कंपेरिजन विद अ वार्म वाटर. And there will be a rapid absorption, reduce the efficacy of liver because detoxification take place at a liver. And absorption of the alcohol from stomach causes irritation of the membrane. If you are taking cold water with alcohol, it gives soothing effect to the mucous membrane of the stomach. तो आपको पता चला कि अगर cold water के साथ ले रहे हैं तो ये it does the soothing effect. ठीक है, और जो एब्जॉर्प्शन था जो रिड्यूस हुआ था वो उसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देगा. सिमिलर वे इफ यू आर टेकिंग कर्ड विथ अ कोल्ड वाटर इट रिमूव द जो उसका इफेक्ट है और उसको जो हार्ट बर्न का प्रॉब्लम होता है उसको कम कर देता है. ठीक है, सो कंक्लूजन एज आई सेड, सो बिफोर कंक्लूजन द इम्पोर्टेंस ऑफ अनुपाना, सो इन इम्पोर्टेंस ऑफ अनुपाना दैट इट फर्स्ट इट विल बी विलीनता, विलीनता मीन्स इजली डाइजेस्टेबल है जनरली विच. ठीक है, एंड एज आई सेड दैट नारायण चूर्णा का एक एग्जाम्पल आप इम्पोर्टेंस में दे सकते हैं. इफ यू आर टेकिंग नारायण चूर्णा तो डिफरेंट डिफरेंट अनुपाना इन डिफरेंट डिफरेंट व्याधि में अपन जनरली दे सकते हैं. सिमिलर वे सम एग्जाम्पल्स लाइक इफ यू आर टेकिंग इन अर्श यू कैन गिव अ दाडिम्ब, जैसे मैंने बताया उदर में आप तक्र का यूज कर सकते हैं, अजीर्ण में आप उष्ण जल का यूज कर सकते हैं. ठीक है, सिमिलर वे वी हैव गिवन एग्जांपल्स लाइक त्रिफला वेयर द अनुपाना इज डिफरेंट डिफरेंट, बट अनुपाना इफ यू आर चेंजिंग सो वो जो ड्रग जो डिसीज है वो अलग अलग इसमें आप जनरली दे सकते हैं. ठीक है, सो एज अ कंक्लूजन अनुपाना इज अ यूनिक कॉन्सेप्ट दैट इज गिफ्टेड बाय आवर आयुर्वेदा. Ayurveda, Anupana is very essential part in Ahara as well as Aushadha. So Ahara, Anupana, मैं बता दूं last में कि it is based on the Aushadha and Ahara. After taking anything after the Aushadha and Ahara is
said to be called as a anupana. Okay, so nirdharana, nirdharana based on the aushadhi or ahara, according to the rogi and according to the roga, we have to do. Okay, so this complete your anupana. Any doubt?